विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होईछि 20 जन गिरफ होइछन्ति। संबलपुर पुलिस बेआईन कफ सिरप कारबार रे चढ़ाऊ करी विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करिछि। बरईपाली थाना अंचलर गोपालपालीरू 5100 बोतल कोरेक्स जबत करा जायछि। कटकरू एक पिकअप भ्यान जोगे संबलपुर एसबू कणा जायतिला। यार आनुमानिक मूल्य 10 लाख टंका हेबो बोली जଣା पड़िछि। कफ सिरप सहित गोटिए कार एवं गोटिए बोलेरो पिकअप मध्य जबत करा जायछि। बरईपल्ली पुलिस स्टेशन रे गोटे इन्स्पेक्टर टीम भल काम करिसेंती। आगरो आम नोटिस रखिलु कि फेस्टिवल सीजन रे कड़ाकड़ी हो से हिसाब से आम गोटे केस रजिस्टर होती। पाखापाखि आम 20टा एक्यूज को अरेस्ट करूँ। से गोटे पिकअप और गोटे स्विफ्ट डिजायर हिसाब से एस्कॉर्ट करके कटकरू से मालटा आनी एठा से लोकल छोटे छोटे डिस्ट्रीब्यूटर को से आइडेंटिफाई कर से आसिक मालटा समूह पाड़े बिक्री कर प्लान थिला। से प्लान अनुसार अच्छी लोकेश प्रधान, महेंद्र किसान, प्रभात वोई, अमोद कराली और मनीष सिंह 5टा लोक मैंने कटक जाते गोटे पिकअप नहीं जाते गोटे एस्कॉर्ट हिसाब से गोटे स्विफ्ट डिजायर गाड़ी भाड़ा को लेकिन जाते। तो पाखापाखि 15 लाख टंकार से मार्केट वैल्यू अनुसार 5000 कप सिरप बोतल से आनी। और कटक जो तक मोडस ऑपरेंडी कौन होपटे जो व्हीकल को लेकिन जाऊँगी सेपटे से ड्राइवर को ओह्ल दौरान जार माल सप्लाई कर ड्राइवर आसिक गाड़ी को नहीं जाऊँगी से माल लोड करके पुनः गाड़ी को छाड़ी दूसरी। 2-3टा और लोकेशन जो एब्सकॉन्डर अच्छे पुलिस नजर रखी खूब शीघ्र धरा।